on for 14. Does she deserve it for the perfect confidence? Yes. All the contestants make some noise and show some grace and make this amazing. I would like everybody over here sitting in the audience and the girls, please clap when somebody wins, please. So next. Sorry for the fumble. Let me be more humble. Upendra sir, please come on the stage. We are waiting for you. Thank you so much for your session for perfect attire. Tesa Brujisi, please come on the stage. And Mr. Tej Gona, sir, I request, please provide an award. The contestant number. Make some noise, guys. Show some love. Thanks, ladies and gentlemen. To styling our official designer, may we please have Miss Mona for the sachet. What a great honor. May we please have our award, may we please request, sir. This is, sir, we are here at Perfect Achievers Awards, and the perfect photo op shall be only from here. So may I please request you all, Pritika, can you please come forward? Sir, this is the perfect place for getting perfect pictures, perfect photo op, please, sir. Together for the third Perfect Achievers Award. Congratulations to Mr. Tej. Thank you very much. Tej sir, ek chota sa dialogue ki demand hai ye. Sir, aadha dialogue. Sir, one word. Lag lekin aaj request kiya to ek purana, bahut purana. Mita do us chandal ko jo tumse tumhari Meena ko chheenna chahta hai. Bujha do us aag ko. Jis tarah bachpan mein maine babu ka khoon kiya tha, usi tarah Shekhar ka kar do Rajesh. उठाओ अपने हाथ में, अपने हाथों की शक्ति तुम्हारे हाथ में देता हूं, उठाओ। क्या बात है, इतनी सारी एनर्जी आ गई। व्हाट अ परफेक्ट। आई आल्सो रिक्वेस्ट फॉर द परफेक्ट आर्टिस्टिक अवार्ड। ओके, सो लेडीज एंड जेंटलमैन, एंड द परफेक्ट आर्टिस्टिक अवार्ड गोज टू कंटेस्टेंट नंबर 04 करिश्मा। वी रिक्वेस्ट टू बी हियर, मे वी प्लीज रिक्वेस्ट यू ऑल फॉर सैशे। So much being here with us. Sure. May we please request you to be with us here to sashay her. Miss Aarti, we're getting slightly late, so I'll quickly wind up. Contestant number 05. And ladies and gentlemen, a perfect attractive year at Miss Perfect 2018 goes to Beauty. Can I please have a perfect Miss Perfect Attractive subtitle awardee, please? Thank you. I think third anniversary na inki chehra hi nahi dikh raha, third perfect mujhe actually award mil rahi hai aaj, perfect style icon ka award, and that is very interesting because pehle kabhi mujhe koi style icon ka award nahi mila hai, so I'm excited to take the award, and I think this it's like there's contestants, and I wish you know, good luck to the winner. I mean, it's going to be a great platform. So yeah, I'm really excited to be here today. Movie to bahut achhi hai. Filhal, I'm wishing Karanveer KV best of luck Big Boss House mein, and he's in the finale. So I really, really hope he wins, and I'm vouching for him. All his friends are vouching for him. I'm sure he's going to do great, and he's already a winner. He's played with so much class. Top 3 mein kisi se dekhti hai? Karanveer ko dekhti hu, aur fir uske baad I think Deepak. I've not watched Big Boss. Meri mummy dekhti hai, but. I think Deepak might also has a decent amount of chance. Yes. Web series bhi aa rahi hai aapki, jo jana chahoge.
तीन वेब सीरीज आ रही है एक्चुअली मेरी. एक तो आ रही है मैरी मी स्ट्रेंजर, गोल्डी बेल प्रोड्यूस कर रहे हैं. दूसरी आ रही है शर्मन जोशी के साथ, शर्मन जोशी जो अभी डिजिटल में डेब्यू कर रहे हैं. और तीसरी एक थ्रिलर आ रही है. तो तीन वेब शोज आ रही है और दो फिल्म आ रही है नेक्स्ट ईयर, दिस ईयर 2019. यस जी बिल्कुल. यार टू बी ऑनेस्ट, एक लड़की जब वुमन बनती है वो परफेक्ट हो जाती है मेरे हिसाब से. आई डोंट थिंक के इम्परफेक्शन कुछ नाम की चीज़ होती है. हर इंसान अपने हिसाब में परफेक्ट होता है. आई थिंक हर लड़की जब औरत बनती है वो परफेक्ट हो जाती है. राइट, मैं फिलहाल अंदर गई नहीं हूँ, पता नहीं क्या होने वाला है. शो नॉमिनेटेड है हमारा एंड दिस इज़ द थर्ड परफेक्ट अचीवर्स अवार्ड. सो इससे पहले जो दो हैं वो हमने मिस किए हैं तो, बट इस बार हमारा शो नॉमिनेटेड है. सो आई थॉट लेट्स गो एंड मे बी, क्या पता हमारे शो को अवार्ड मिल जाए. शो अच्छा चल रहा है तो हमें भी उम्मीद है, मेहनत कर रहे हैं तो आई थिंक समबडी इज़ अप्रिशिएटिंग आवर एफर्ट्स राइट हियर. सो लेट्स होप फॉर इट. कौन सी कैटेगरी में नॉमिनेटेड है अगर थोड़ा पता? बेस्ट टेलीविजन शो के लिए नॉमिनेटेड है हमारा शो. सो लेट्स होप के मिल जाए. अभी कुछ चार महीने हुए हमारे शो को, हमारा शो नया है. टीआरपी बहुत अच्छी जा रही है थैंकफुली, और आई होप ऐसे ही चलती रहे. आई होप लोग शो देखते रहे. चार महीने में वी आर हियर, व्हाट मोर वी कुड आस्क फॉर. इट्स एन ओवरवेलमिंग सिचुएशन राइट नाउ फॉर बोथ ऑफ अस एंड वी आर रियली हैप्पी. आई विश हमारे प्रोड्यूसर्स सोनाली मैम और आमिर सर आए होते तो और भी मजा आता, वुड हैव बीन बेटर. बिकॉज सब शूट कर रहे तो और आर्टिस्ट्स भी नहीं आ पाए. मुझे आई वॉज देयर फॉर द प्रेस मीट एंड मैंने सब लड़कियों को देखा है. सब अलग अलग स्टेट ऑफ इंडिया से हैं एंड आई एम श्योर कि उन लोग जो कुछ भी अपना प्रेजेंटेशन करने वाली है, आई एम वेरी एक्साइटेड एंड 100% अच्छा ही होगा. आई विश ऑल द बेस्ट. दे वर ऑल प्रिटी लुकिंग, वेरी स्वीट गर्ल्स. आई एम जस्ट लुकिंग फॉरवर्ड कि अभी जीतेगा कौन, क्योंकि उसमें से मुझे एक दो फेसेस बहुत अच्छे लगे थे. सो आई एम ग्लैड आई एम इन द ज्यूरी. आई एम गोइंग टू टेक द फाइनल डिसीजन फॉर द क्राउन. सो मे द बेस्ट वन विन. मेरे हिसाब से अगर कोई लड़की क्राउन जीतना चाहती है तो शी हैज टू बी वेरी कॉन्फिडेंट. हर लुक्स सर 19-20 ठीक है, एज इट इज़ खुशी ने बोला, कलर लुक्स एज इज़ नॉट अ प्रॉब्लम, बट हर कॉन्फिडेंस, हर प्रेजेंटेशन, और जब उसको कोई सवाल पूछा जाए तो उसका जवाब वो कैसे देती है, उसके अंदर कितना कंपैशन है और कितना औरतपना है, वो बहुत ज़रूरी है. एनी परफेक्ट वुमेन शुड हैव द कंपैशन, लव एंड केयर फॉर सोसाइटी. अगर ये चीजें होंगी तो मैं जरूर उसको क्राउन कराऊंगी. And it's really nice that you know, Dr. Khushi and Guru Bhai Thakkar ji every year since 3 consecutive years are having this beauty contest to encourage girls. It's more like a personality contest and it's really nice being a part of it, especially being the face of it. Actually, perfection is
in your attitude, it's your approach, because if you actually go to see, nobody is perfect. So it's the attitude that you have towards life, towards yourself, that can make you and your life perfect. Okay, have you met the condition of the magic? No, not yet. Actually, I am not pretty clueless about the contestants, and I'm keen and eager to see them this evening. What quality you are seeing? Miss India is winning. So, kya qualities dekhti hai aur kya qualities honi chahiye jo bhi perfect Miss India ho? I think to begin with confidence hona chahiye. And I think it's only. It's only belief in yourself and the confidence that you strike that can make you a winner tonight. Okay, one more thing. After a long time, the MF came to a screen. Yeah. Have you seen the Thackeray trailer? Oh, yeah, I did see the Thackeray trailer. Yeah. So, what do you like to say about the trailer? Trailer was very impressive. Nawazuddin ji is really, really looking like Thackeray. And of course, Amrita is adding her charm to it. So, main to is project ke bare mein bahut pehle se janti thi, almost been shooting for it almost since February. So, I was very keen to see the look. Jab ye pehla teaser launch hua tha, तो मैंने खुद उसे देखा था एंड दैट अमृता वाज नॉट अ पार्ट ऑफ इट एंड आई वाज सो इम्प्रेस्ड विद इट एंड देन व्हेन अमृता वाज अप्रोच्ड फॉर इट एंड शी साइंड इट वी वर डेफिनेटली वेरी हैप्पी एंड प्राउड. एक आखिरी सवाल, यू बीइंग अ पार्ट ऑफ इंडस्ट्री फॉर अ लॉन्ग टाइम, जस्ट एक सवाल तुमसे पूछना चाहूंगा. ये कंट्रोवर्सी बहुत हो रही है और कहा जा रहा है कि सेंसरशिप को लेकर कोई इसमें जवाब नहीं होगा, हम सेंसरशिप को नहीं मानते, ये कितना फेयर होगा? क्योंकि इसके पहले भी मूवी आई है, सेंसरशिप मस्ट है. सो व्हाट डू यू लाइक टू से ऑन दैट? Okay, so I'm the wrong person to ask this question because I don't even know ki content kya hai, you know. So ye sawal aapko Nawazuddin ji se karna chahiye, mujhse nahi. Yeah. Aapki film editing ki part hai, kya aapke kya suggestion hai is pe? Hona chahiye sahi cheez ko manna chahiye ki nahi manna chahiye? Because of political reason ye nahi manna chahiye. Dekhiye, mujhe lagta hai ki ek sach kahani ko सच्चाई से पेश करना चाहिए. ऐसे बहुत सारी सच्चाई कहानी है जिसमें कट हो रही है, कट करना पड़ रहा है. वो तो बोर्ड का फैसला है ना, पर अगर डायरेक्टर उसे दिखाना चाहिए तो आई थिंक, एंड इफ द सेंसर इज ओके विद इट, देन आई डोंट थिंक देयर शुड बी अ प्रॉब्लम. बट अगर सेंसर को काटना ही है, देन नोबडी कैन स्टॉप इट, यू नो. बट इट्स माय पर्सनल ओपिनियन कि एक कहानी को जितनी सच्चाई से दर्शकों तक पहुंचाया जाए वो ही बेस्ट रहेगा. इट डू जस्टिस टू द स्क्रिप्ट एंड द स्टोरी. आई थिंक परफेक्ट वुमेन, चाहे मुझे लगता है कि चाहे वो यू नो बॉडी उनकी जैसी भी हो, चाहे वो मोटी हो पतली हो, जैसी भी है, हर औरत बहुत ही ब्यूटीफुल है. और हर खूबसूरत लड़की जिसके लिए ये परफेक्ट वुमेन कहा जाता है, आई थिंक वो यही मैं कहना चाहूँगी कि कोई हम कैटेगराइज नहीं कर सकते कि कोई पतली है, मोटी है, जैसी भी है. एवरी वुमेन अकॉर्डिंग टू मी इज ब्यूटीफुल. देखिए, बिग बॉस के घर को मैं काफ़ी मिस कर रही हूँ और मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि श्रीशांत एंड दीपिका फिनाले तक पहुँच गए हैं. एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट. मेरे दिल से इच्छा है कि श्रीशांत जीते, लेकिन दीपिका भी अगर जीतती है तो उतनी खुशी होगी. लेकिन आप वहाँ पे क्यों नहीं गई? क्योंकि मुझे यहाँ आना था. एंड कोई बात नहीं, वहाँ नहीं तो मैं यहाँ पे हूँ और यहाँ आकर भी मुझे उससे ज़्यादा खुशी हो रही है. दोनों में से कौन सबसे बड़ा दावेदार लगता है आपको जीतने का? देखिए, मुझे लगता है श्रीशांत की जैसी जर्नी रही है, उन्होंने काफ़ी कुछ सुना है और जिस तरह के उनका पेशेंस लेवल ग्रो हुआ है गेम में, बहुत बातें सुनने के बाद भी, जैसे मेरे बारे में बहुत बातें कही थी. आई नो इट्स वेरी डिफिकल्ट क्योंकि आप एक घर के अंदर बंद हो और इस तरह की बातें जब आपको सुनाई देती हैं, तो आई थिंक उन्होंने जिस तरह से मैनेज की चीज़ों को, मुझे लगता है मेरे हिसाब से वो ट्रू विनर है और वही होने चाहिए. बहुत सारे गाने होंगे, बहुत सारे गाने गाऊंगी, बहुत सारी मूवीज होंगी, तो इसी तरह मैं सबको एंटरटेन करूंगी.
बचपन जब आप बिग बॉस के अंदर गए जी काफी कंट्रोवर्सीज हुई थी काफी था बाहर आने के बाद क्या रिएक्शन? देखिए इट वाज वेरी शॉकिंग बिकॉज ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि बाहर आने के बाद इस बात का इतना बड़ा मुद्दा बन चुका होगा एंड जिस तरह से मेरी फैमिली भी काफी अपसेट थी मुझे इस बात का अंदाजा ही नहीं था जब मैं घर के अंदर थी कि क्या हो गया है यू नो बाहर बट बाहर आके ऑफ कोर्स बहुत सारे मेरे जो सपोर्टर्स हैं जो भी फैंस हैं उनको पता है कि जसमीन कैसी है और यू नो अलहटपन है या बचपना कह लो वो एक मजाक था जो मैंने स्टेज पे किया था एंड मुझे पता है कि मेरे जो सपोर्टर्स हैं वो समझेंगे इस बात को नहीं उनके लिए मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगी आई थिंक उनका ये मजाक बन करने का एक तरीका होगा तो कोई बात नहीं इट्स ओके थैंक यू आपके लिए परफेक्ट वुमन की डेफिनेशन क्या है और आज के जो कंटेस्टेंट्स हैं उनके लिए क्या कहना चाहेंगे जय जीवदानी मेरे हिसाब से परफेक्ट वूमन वो है जिसकी हेल्थ अच्छी है जो साउंडली सोच पाती है फिर चाहे वो जो मर्जी करे ये उसकी चॉइस है वो क्या काम करती है लेकिन सबसे पहले आई थिंक हेल्थ और माइंड सबसे ज़्यादा ज़रूरी ओके मैम आज जो विनर होंगी उनके लिए क्या कहेंगे आप क्या क्वालिटीज होनी चाहिए उसमें स्पेशली जीतने के लिए जैसे ब्यूटी बहुत ज़रूरी होती है फिजिकल एंड चेहरे की वैसे ही माइंड होना भी बहुत ज़रूरी है और अगर इंसान ब्यूटी विद द माइंड का कॉम्बिनेशन हो तो वो परफेक्ट वुमन कहलाई जाएगी ओके मैम अभिषेक जी बहुत टाइम बाद आए खुशा अभिषेक जी आपने देखा है कितना अच्छा लगा आपको क्या कहना चाहिए बहुत टाइम बाद आए कृष्णा ऑल टाइम हिट एक्टर है और मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी अच्छे एक्टर के लिए जैसे रागिनी मेरी बेटी है और गोविंदा मेरा भाई है तो अच्छे एक्टर के लिए कोई टाइम पीरियड नहीं होता है वो जब भी आता है तो छा जाता है तो हमारी फैमिली छाने के लिए बैठी है थैंक यू आज के लिए मैं यही कहना चाहेंगे कि इट्स अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म टू यू नो गिव अवार्ड्स टू दी वुमेन हु आर अचीविंग सो मच इन देयर लाइफ सो वी आर वेरी हैप्पी टू बी हियर ऐसे अचीवर्स को देखना उनको अवार्ड मिलते हैं इट फील्स रियली ग्रेट इट्स अ वेरी नाइस पेजेंट एंड फॉर द फर्स्ट टाइम आई एम अ पार्ट ऑफ इट आई एम वेरी एक्साइटेड because we both are getting awards so I think it's very exciting and as you should the women who are empowered and who are achieving so much in their life it's great to have them see you know achieve rewards like this so it's very nice see we women believe in perfection but I think that imperfection is very beautiful so you know I think I am imperfect and you should everyone should not try to achieve perfection but you should embrace your flaws and love yourself and then you'll be perfect इसके अलावा बहुत कुछ खबरें भी आई है जैन में आपकी शादी होने वाली है तो क्या कहना चाहेंगे जो बहुत ही अच्छी न्यूज है थोड़ा प्लानिंग के बारे में बताना चाहेंगे बहुत एक्साइटेड है प्लानिंग तो अभी चल रही है बट जो फंक्शंस हैं वो 21st और 22nd को होंगे जयपुर में बहुत एक्साइटेड हैं सारी तैयारियां चल रही है ऑलमोस्ट एक महीना हो गया है ये सारे फंक्शंस 21st को होंगे एंड देन वेडिंग रिसेप्शन विल बी ऑन 22nd शीना बहुत तैयारियां कर रही है शो के बीच में शूट करते मैं तो फिर भी फ्री हूं अभी लेकिन शीना शूट करते हुए बीच में इतनी तैयारियां उसके लिए कर रही है आई एम वेरी वेरी हैप्पी अबाउट इट एंड वेरी एक्साइटेड एंड वो वेडिंग जिटर्स चल रहे हैं लाइक वी हैव कम फॉर दिस फर्स्ट अपीयरेंस टुगेदर सो इट्स वेरी स्पेशल हिस्सा लेने वाले हैं उनके लिए क्या कहना चाहेंगे और परफेक्ट वुमन की डेफिनेशन क्या है आपको यार फर्स्ट ऑफ ऑल आई लाइक टू विश देम ऑल द बेस्ट फॉर दिस कंपटीशन एंड आई होप द बेस्ट वुमन विंस दिस कंपटीशन एंड आई थिंक फॉर मी द परफेक्ट वुमन इज द वन हु नोज हाउ टू कैरी हरसेल्फ विद ग्रेस एंड हु नोज what a woman is all about and who knows how to stand up as a woman and be equal in this society so aaj yahan pe jo contestant ne hissa liya unko kya shubhkamnaye dena chahenge main ye kehna chahunga ki aap log yahan tak aaye hain to I'm sure ki aap mein wo capabilities hongi wo talent hoga aur ab yahan se I just wish the may the best woman win this competition okay aapne bhi jo split khela se shuruaat ki thi aur yahan par bhi contestant shuruaat karne wale apne life ki kya ek tip share karna chahenge जो भी विनर होते हैं या फिर जो भी नहीं होते यही टिप देना चाहूँगा कि जो भी आप करें ज़िंदगी में वो करते रहिए
और जो आप जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, आई थिंक यू शुड जस्ट परस्यू दैट। तो अगर आप यहाँ तक पहुँचे हैं तो आई एम श्योर यू लव दिस प्रोफेशन एंड यू लव मॉडलिंग और यू लव एक्टिंग। सो एज लॉन्ग एज यू लव योर प्रोफेशन आई थिंक इट्स गुड एंड यू विल गो अ लॉन्ग वे। सो पैजेंट के बारे में तो मैं यही कहूँगी कि हमेशा हम लोगों को खूबसूरती से देखते हैं यूजुअली हमारे यहाँ पर जो पैजेंट्स होते हैं, पर आई थिंक दिस इज़ दैट वन पैजेंट जहाँ पर हम एक वुमन को इन टोटैलिटी देख रहे हैं, विच आई थिंक इज़ वंडरफुल। दैट इज़ वाई आई केम हियर फॉर दिस पर्टिकुलर पैजेंट एंड आई एम सो थैंकफुल फर्स्ट ऑफ ऑल टू ऑल यू मीडिया मेम्बर्स। आई हैव बीन देयर, आई हैव बीन ऑन दैट साइड ऑफ द कैमरा ऑफ द माइक एंड इट्स ओवरवेलमिंग आज कि मैं यहाँ पर इस तरफ खड़ी हूँ। थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू हु आर एक्चुअली हियर। एंड परफेक्ट वुमन मेरे हिसाब से कौन है? परफेक्ट वुमन मेरे हिसाब से वो है जो कि हर एक एक फैसेट ऑफ लाइफ को बैलेंस करना जानते हैं। जो मुझे लगता है कि आज की तारीख में फेमिनिज्म में लोग घुस गए हैं, विच आई डोंट सपोर्ट, आई सपोर्ट इक्वलिज्म। सो मुझे लगता है कंधे से कंधे मिला करके जो हर एक एक जिंदगी के हिस्से को, मायने को समझ करके आगे बढ़े, वो परफेक्ट वुमन है।